छोटी कहानी कहानी मूर्ख बंदर और लकड़हारा। एक घना जंगल था। उसमें एक लकड़हारा रहता था जो रोज पेड़ काटकर अपनी रोजी रोटी चलाता था। एक दिन जब वो पेड़ काट रहा था तो दोपहर हो गई। गर्मी बहुत थी, इसलिए वो पेड़ के नीचे बैठकर आराम करने लगा। उसकी कटी हुई लकड़ी में एक कील फंसी हुई थी जिसे उसने ढीला करके छोड़ दिया था। उसी पेड़ पर एक बंदर बैठा था। लकड़हारा जब आराम कर रहा था तो बंदर पेड़ से नीचे उतरा और लकड़ी पर बैठ गया। उसे कील से छेड़छाड़ करने में मजा आने लगा। बंदर ने कील को जोर से पकड़ लिया और उसे हिलाने लगा। जैसे ही बंदर ने कील को खींचा, लकड़ी में फंसा हुआ कील बाहर निकल गया। लकड़ी दो भागों में बट गई और बंदर का पूंछ उन दोनों हिस्सों के बीच में फंस गया। बंदर दर्द से चीखने लगा और तड़पने लगा। लकड़हारा दौड़कर आया और बंदर को देखा। उसने बंदर को समझाया कि दूसरों के काम में बिना सोचे समझे टांग अड़ाने का यही नतीजा होता है।